डॉक्टर, कल रात मुझे फीवर, बॉडी पेन और वॉमिटिंग आ रही थी, जिसकी वजह से मैंने नेबर से एंटीबायोटिक लेके खा ली। नहीं, ऐसा नहीं करना चाहिए। आपको भी नहीं करना चाहिए और भी किसी को नहीं करना चाहिए कि हर एक की जो बीमारी है वो अलग-अलग होती है। बॉडी वेट के हिसाब से हर दवाई की जो है डोज़ होती है। तो ऐसा ना करें। अक्सर लोग ऐसा करते हैं कि वो ठीक हो गए तो मैं भी ठीक हो गया। ठीक है, इमरजेंसी में कोई पैरासिटामोल वगैरह लिया आपने, वो चीज़ अलग बात है। लेकिन एंटीबायोटिक वगैरह ऐसे ना लें, डॉक्टर की उचित सलाह लें और तभी आगे इलाज जारी करें। थैंक यू डॉक्टर। जी, जी, बिल्कुल ध्यान रखें।